नमस्कार दोस्तों, ये जो मशीन है इसका नाम है फीटल डॉपलर। इसका प्रयोग क्या रहता है दोस्तों, जो बच्चा रहता है, जो प्रेग्नेंट माता रहती है, उनके जो बच्चा पेट के अंदर रहता है उसके जो हार्ट की साउंड है वो इस मशीन में आ जाती है। 10 से 12 बीक में दोस्तों हार्ट साउंड आने लगती है। तो ये इसका हैंड है, इस हैंड पे अपन जेली लगाते हैं और इसको माता के यूट्रस पे, गर्भाशय पे घुमाते हैं, जिससे कि जो बच्चा है अंदर उसका जो हार्ट की साउंड है वो आने लगती है और वो अपन इस पे देख सकते हैं कि वो हार्ट साउंड कितनी आ रही है।